नमस्कार। मैं मोहन तिवारी महाराष्ट्र मुंबई से हूँ। दोस्तों, हर बार की तरह आज मैं फिर मोहन की कविता संकलन से एक नई रचना लेकर आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ और हर बार की तरह इसे भी आप लोग लाइक करेंगे, पसंद करेंगे, इसी विश्वास के साथ। ये कविता मैंने छल नाम से लिखा हुआ है। छल यानी विश्वासघात, धोखा। आज लोग प्रेम के नाम पर छल करने में लगे हुए हैं। यह एक खेल बन चुका है। प्यार एक सौदा बन चुका है, अपनी शौक बन चुकी है। जबकि प्रेम होता है जन्मों जन्मों के लिए। ये एक बार बन जाने के बाद फिर कभी खत्म नहीं होता। लेकिन आज खेल खेल में लोग इसे खेलते हैं और फिर दिल तोड़ करके जब भी उनको कोई नया साथी मिलता है उसके साथ चले जाते हैं। जरूरी नहीं कि अगर एक खेल खेल रहा है तो दूसरा भी खेल ही खेल रहा हो सकता है कि दूसरा सामने वाले को अपने दिल की गहराइयों से प्रेम करता हो, अपनी उसे जिंदगी मानता हो, अपनी धड़कन मानता हो, अपनी सांसें मानता हो, जिसका जीना मरना जीवन का हर पल प्रेम ही हो। लेकिन सामने वाले को जैसे ही उसको दूसरा साथी नजर आता है वो छोड़कर चले जाता है। इसी विषय पर मैंने ये कविता लिखी है कि जहाँ तो प्रेमी है जो सामने वाले के कहने से प्यार तो कर लेता है, विश्वास भी कर लेता है, लेकिन जब उसे नया साथी मिलता है तो उसके साथ वो जाता ही नहीं, बल्कि जाते हुए वो लौट कर या घूम कर अपने प्रेमी को देखता तक नहीं है, जबकि वो आखिरी बार एक नज़र देखने के लिए ही तरसता रह जाता है। इसी भाव को लेकर के मैंने ये कविता लिखी है। छल तो मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हर बार की तरह इस पर भी मुझे आपका आशीर्वाद जरूर मिलेगा। तुम आ जाते तो कितना अच्छा होता, तुम आ जाते तो कितना अच्छा होता, अपना कह जाते तो कितना अच्छा होता, गुजर जाते पल वीरान जिंदगी के साथ निभा जाते तो कितना अच्छा होता। मायूस होकर के प्रेमी कह रहा है कि तुम आ जाते तो कितना अच्छा होता, अपना कह जाते तो कितना अच्छा होता, गुजर जाते जिंदगी के वीरान पल निभा जाते साथ तो कितना अच्छा होता। हमने कब कहा था कि सपनों में रंग ना भरो, हमने कब कहा था कि और के संग ना रहो। मैंने तो केवल प्यार ही किया था, प्रेम ही किया था, तुम्हारे ऊपर कोई बंधन नहीं डाला था। हमने कब कहा था कि सपनों में रंग ना भरो, हमने कब कहा था कि और के संग ना रहो। मौन प्रेम की परिभाषा समझ जाते तो कितना अच्छा होता, साथ निभा जाते तो कितना अच्छा होता, तुम आ जाते तो कितना अच्छा होता। तुमने ही कहा था, याद करिए, तुमने ही कहा था वो प्रेम में प्रवाह गंगा के जैसे, तुमने ही कहा था वो प्रेम में प्रवाह गंगा के जैसे, विश्वास भरा हो सागर के जैसे, झुठलाया ना होता तुमने ही तो कितना अच्छा होता, साथ निभाया होता तो कितना अच्छा होता। रजनी कर दूर नहीं दिनकर से, दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं। रजनी कर दूर नहीं दिनकर से ही रजनी कर है, मिले नहीं तो अंतर क्या है, सबकी अपनी यही व्यथा है। इस पर भी रह जाते तो कितना अच्छा होता, साथ निभा जाते तो कितना अच्छा होता, तुम आ जाते तो कितना अच्छा होता, अपना कह जाते तो कितना अच्छा होता। पर मीत तुम बदल गए, हमसे भी चालें चल गए, रहा देखता देखोगे। विदाई हो रही है,
प्रेमी खड़ा इंतजार कर रहा है कि दुल्हन डोली में बैठने लगेगी तो एक बार घूम कर जरूर देखेगी। इसी आशय में वो खड़ा है, इंतजार कर रहा है। तो रहा देखता देखोगे, पाकर उनको निकल गए, पर पाकर उनको निकल गए। प्यार नहीं नफरत से ही देख लिया होता तो कितना अच्छा होता, साथ निभा लिया होता तो कितना अच्छा होता। अंतिम पंक्ति है, खुद से ही खुद को छले हो तुम, तो मुझे नहीं छले, खुद से ही खुद को छले हो तुम, जाने कैसे पले हो तुम, शायद तुमको खबर नहीं ऊंचे उठ कर गिरे हो तुम। खुद से ही खुद को छले हो तुम, जाने कैसे पले हो तुम, शायद तुझको खबर नहीं ऊंचे उठकर ही गिरे हो तुम। कितना धमक की परख कर लिए होते तो कितना अच्छा होता। इस प्यार के धमक की परख कर लिए होते तो कितना अच्छा होता। तुम आ जाते तो कितना अच्छा होता, साथ निभा जाते तो कितना अच्छा होता, साथ निभा जाते तो कितना अच्छा। दोस्तों, कविता कैसी लगी कमेंट्स जरूर दीजिएगा, और अगर आप सब नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नमस्कार, जय हिंद।